अस्सलाम वालेकुम जी। इस वक्त हम कालाम में मौजूद हैं। कल रात को हम इधर पहुंचे थे और रात को होटल में स्टे करने के बाद अभी सुबह का टाइम है। बाहर हम निकले हैं, माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत नज़ारे हैं। पहाड़ों पर बर्फ़ वगैरह पड़ी हुई है और ये सामने दरिया भी बह रहा है बहुत ही तेज़ी से। इसका पानी का बहाव है, ये देख सकते हैं आप। बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह नज़ारे हैं। होटल वगैरह भी आप देख सकते हैं, पहाड़ों पर बर्फ़बारी वगैरह आपको नज़र आ रही है। सुबह का टाइम है और दरिया के बहाव का शोर आपको सुनाई दे रहा होगा। बहुत ही खूबसूरत मंज़र पेश कर रहा है। ये सामने कोई होटल वगैरह हैं और ये ग्रीनरी भी आप देख सकते हैं। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत मंज़र है। आप अगर आना चाहें तो ज़रूर विज़िट करें। और इसके अलावा अभी तो गर्मियों का सीज़न स्टार्ट हो रहा है, इतना ज़्यादा अभी इधर रश है नहीं। लेकिन अब आगे अगर आप कुछ दिन के बाद आना चाहें तो बहुत ही खूबसूरत मंज़र होगा इंशाल्लाह।